नमस्कार, मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर एडवाइज़र अनु बजाज। गले में इन्फेक्शन हो गया है, बहुत दर्द है, खांसी भी आ रही है। तो आपको मैं एक चाय बताती हूँ, चाय बनाकर आप पीजिए, आपके गले में आराम मिलेगा। आप लौंग, तुलसी, अदरक और काली मिर्च डालकर अच्छे से उबाल लें। फिर आप इसकी चाय बनाएं, चाय पत्ती, चीनी, दूध डालकर इसकी चाय बनाएं और गरम गरम चाय दिन में 2-3 बार पी लें तो आपके गले को तुरंत आराम मिल जाएगा। बलगम, खांसी, खराश, दर्द, सूजन, ये सारी चीज़ें आपकी इस चाय के साथ ठीक हो जाएंगी और आपकी आवाज़ सही हो जाएगी। और जानकारी के लिए आप मेरी नेक्स्ट वीडियो देखिए। ओम नमः शिवाय।